You know, if you look at the first sentence of the John Locke second treatise of the second treatise of civil government, उस किताब में कहता है कि all human beings. Hello, good afternoon, everyone. I hope you all are good. Am I audible? I thought ki has started already. Sir, yes, you introduce yourself. Yeah. Okay. Which college? Bharati College. Okay. Yes. First year of college. Okay. What are you doing? BCom honors. Which college? Shyama Prasad Mukherjee College. SPM, huh? ठीक है दोस्त या फाइन एनीवन एल्स हु हैज फर्स्ट टाइम यू नो अटेंडेड दिस क्लास नो यू ऑल वर प्रेजेंट इन द लास्ट क्लास राइट एंड लेट मी टेल यू आई हैड गिवन यू सम असाइनमेंट हैव यू गॉन थ्रू दैट ऑल द स्टूडेंट्स Have you gone through the concept of liberalism or one say the liberalism? Kitne logon ne padha? 1, 2, 3, 4. This side? Not a single. Why? Kyun? Sir, padhayenge to mujhe padhne ki kya zarurat hai? Or is it that you didn't get content? तो पूछ लेते ना सर कंटेंट कहां से लाना है माय ईमेल आईडी इज bijendraja@gmail.com व्हेन यू फेस एनी इश्यूज रिलेटेड टू योर स्टडी यू नो इफ यू नीड एनी बुक्स एनी कंटेंट एंड एनीथिंग राइट एकेडमिक रिलेटेड राइट यू कैन Just write to me. I'll reply you back immediately. Okay, those who have studied liberalism, what it is? Tell me, what have you studied about liberalism? It is an ideology, yeah. Individual-centric and its core idea is liberty. Which is individual centric. And the core idea is liberty. Right. You know liberty? Yes. How many of you know liberty? Do log, tin log. Have you heard about the word freedom? Ye to pata hoga. अभी हम एक साथ यूज करेंगे लिबर्टी और फ्रीडम अब कितने लोग फ्रीडम को जानते हैं द वर्ड फ्रीडम सुना तो होगा फ्रीडम हाँ सभी लोगों ने सुना होगा फ्रीडम ये है फ्रीडम ये नहीं है राइट ऑनलाइन स्टूडेंट्स हैव यू हर्ड अबाउट फ्रीडम राइट या व्हाट मोर यू लर्न अबाउट दिस कॉन्सेप्ट लिबरलिज्म तो Tolerance is you have talking about. Tolerance is one of the characteristics within the liberalism. Yeah, someone has actually wrote, liberalism is in a political and philosophical ideology that emphasized individual rights, liberty, equality, limited government intervention in affairs of the individual in society. Very good. Now, liberalism is a political ideology, so. She added an adjective before ideology, right? And she talked about it is a, you know, political and philosophical ideology, right? Very good. And that emphasized on individual rights, and liberty, equality, limited government. Very good.
Now, if you look at liberalism, of course, she talked about political and philosophical thought, philosophical ideology. No, that focuses on, I'm writing whatever she said, right? Then we'll come to and then elaborate one by one. That focuses on, see, you know, right, individual right. I'm writing individual rights. Then secondly, she pointed out, or he, I don't know the gender of that person, but that's fine, right? We should be gender neutral. Right. Individual right, liberty, equality, limited government. Liberty, equality, limited government. Very good. Consent. Very good. Consent is a characteristic. Any other things that you have learned about liberalism? Sorry? State is a necessary evil. Yeah. So, limited government, state, their concept of state is, you know, state is necessary but it is evil. Right? Why it is, state is necessary? When you say that, liberals argue that a state is a necessary evil. Aisa koi evil hai jo jarurat. See, an evil that we need. And why this, why they called evil and why it is necessary? Why it is necessary? Because a state is the only organization which maintains law and order. Yeah, it provides security, right? And it enforces contract. What is a contract? Sara life contract ka hai. Khel. For example, you had contract with Plutus IS. You had paid some amount and you have been, you know, you'll be taught certain, you know, the so certain method, course met, course work. Agar break hota hai to kahan jaoge? Court ke paas. Legal route jaoge na, law, lawyer ko apnaoge. So basically they talked about a state is necessary, right? Because it gives you protection. It protects you from the attack. Pakistan se attack hoga. Ya koi abhi Canada se bada lafra ho raha hai, huh? Or, you know, I have seen one so-called, you know, there are a self-styled scholar. Sit on in front of television and speak anything. Ne kaha ki Canada janta kya hai Bharat ke baare mein. Hum Canada ko nuke kar denge. You nuke matlab samajh rahe ho? Nuclear bomb gira denge Canada ke upar. Are kya baat kar rahe ho yaar? Matlab, you know, anyway. So state gives you protection, state maintains law and order. Law and order. Acha. Ye law and order, law ka kya matlab hai? Order ka kya matlab hai? What do you mean by law? And what is order? Why it is not order and law? Why it is a law and order? Law means any legal statute, act of the parliament, and then its implementation. Order means to implement it. Law nikal diya, implement karo isko. That is order, right? And order, you know, maintains stability, peace in the society. So in that case, state is very important, right? Third is to enforce contract. Main gich pich to nahi kar raha hu. Gich pich to nahi ho raha hai, right? To, yeah, third work hai jo isko, to enforce contract, right? Ab enforce contract kya matlab hai? Life is all about contract, right? You buy any product, for example, mobile. Right, अब मोबाइल में इतना बड़ा कार्ड दिया होता है, ध्यान से पढ़े इसको, टर्म एंड कंडीशन अप्लाई, दैट इज कॉन्ट्रैक्ट, राइट? मान लीजिए आपका नाम मोबाइल बोल के कुछ और रख दिया पैकेट में, नाउ यू कैन गो टू द कोर्ट, राइट? इफ यू बाय बिस्किट और उससे में से निकला ईट, होता है ना,
sometimes you buy product, but that product is not qualified. You just go to the consumer court, right? So basically, these three major functions, you know, are very necessary. And that's why state is necessary. Why it is evil? Why state is evil? Huh? Yes. It tames liberty. Taming matlab samajhte ho? Kya matlab hota hai? Huh? Kisi ko tor maror dena. Right? A state basically tames liberty. A state is always threat to individual liberty. Hai na? Aap bike chalayenge to bolega 50 pe chalana. Is road pe 50 se upar rash driving. You know rash driving kisko kehte? Har road pe ek speed limit rakhi rehti hai. To ye speed limit kya hai bhai? Basically state is limiting your liberty. Right? So State is always a threat to liberty. Yeah, और क्या पढ़ा? बहुत कुछ पढ़ लिया आप लोगों ने. अच्छा, ये सब लोगों को समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? संस्कृत में नहीं बोल रहा हूँ, I think. Sanskrit is one of the toughest language, right? So I think I'm using bilingual, okay? And that would be good for you. Or should I entirely come to English? Because there was one student, she has not come today. She's from Karnataka and she doesn't know Hindi. So I have to just translate, right? Bilingual bhi, aisa nahi ki Hindi mein bol rahe to Hindi mein bol rahe. Continuously, yeah. The concept if I describe in Hindi, if then I have to translate it, right? So that, you know, both the medium students can understand. And English, you know, bilingual, theek hai aapke liye abhi tak. Acha, aur kya padha liberalism ke baare mein? Very good. Liberalism focus on market economy, right? It focus on free market economy. So state is necessary. Well, main kahan kahan characteristics likh raha tha, consent likh raha tha. एक और लिख देता हूं, द मार्केट इकोनॉमी, इट फोकसेस ऑन मार्केट इकोनॉमी. कैपिटलिज्म, यू दैट यू कैन से दैट द इकोनॉमिक फेस ऑफ लिबरलिज्म इज कॉल्ड कैपिटलिज्म, राइट? सो मार्केट इकोनॉमी आई एम राइटिंग हियर, राइट? फिफ्थ कंसेंट, सिक्स्थ मार्केट इकोनॉमी और फ्री मार्केट इकोनॉमी. प्राइवेटाइजेशन जब होगा तब तो प्राइवेटाइजेशन करोगे. अभी तो ये हम लिबरलिज्म, पहले तो आपको कॉन्टेक्स्ट समझा दे. लिबरलिज्म जो आइडियोलॉजी है, इसका जन्म हुआ है 17th सेंचुरी में. हु इज द फादर ऑफ लिबरलिज्म? जॉन लॉक. जॉन लॉक, सुना है नाम, राइट? ही वॉज अ ग्रेट फिलोसोफर. कहां का, कहां पर पैदा हुआ इसकी? ये इंग्लैंड में, या ही वाज ब्रिटिश फिलोसोफर बेसिकली हु एडवोकेटेड फॉर लिमिटेड गवर्नमेंट. थोड़ा लिबरलिज्म पढ़ाऊंगा, उससे पहले थोड़ा हिस्ट्री में चले जाते हैं, राइट? किसी ने कहा मॉडर्न आइडिया, दिस इज लिबरलिज्म इज अ मॉडर्न आइडियोलॉजी. यू नो, इफ यू लुक एट लिबरलिज्म, इट इज अ वेरी मच मॉडर्न आइडियोलॉजी, right? Which focus on individualism, individual right, liberty, equality, limited government, consent, market economy, representative democracy. It talks about representative democracy, right? कोई और कुछ कहना चाहता है liberalism के बारे में? That great, you have gone through it. Yeah. ठीक है, दैट इज नेचुरल राइट. विल टॉक अबाउट इट, डोंट वरी. और कुछ? चलो. अच्छा, ये जो लिबरलिज्म है 17th सेंचुरी है, इसको मॉडर्न एज कहते हैं. क्यों कहते हैं मॉडर्न एज? व्हाई डू वी से दैट इट इज अ मॉडर्न लिबरलिज्म, यू नो, अ फर्स्ट पॉलिटिकल आइडियोलॉजी. इफ यू लुक एट
Liberalism is a post modern political and philosophical ideology. Right? Why it was a post modern? इससे पहले कोई ideology थी क्या? इससे पहले क्या था? When we say that modern, what was a medieval time? अगर आप थोड़ा history को बांटो, पूरी हिस्ट्री को, राइट? हिस्ट्री को तीन भाग में बांटा जाता है, यू नो, एंशिएंट, मेडिवल, राइट, एंड मॉडर्न. अच्छा, अगर आप एंशिएंट हिस्ट्री देखोगे ना, राइट, स्पेशली ग्रीक हिस्ट्री, द हिस्ट्री वाज एक्चुअली द एंटायर एक्टिविटी वाज बेस्ड ऑन रेशनलिटी रीजन. इफ यू लुक एट एंशिएंट ग्रीक, I'm talking about, this is basically, liberalism is a Western ideology, right? So we are talking about Western society, Western sir, pros of liberalism is also social progress, economic liberalization and democratic tradition. Very good, very good. I'll come to that entire, you know, liberalization. I'm talking about liberalism, I'm not talking about neoliberalism. So few of the things you have talked about, that is a, you know, particular features of neoliberalism. Let me talk about the ancient world, the Greek city-state, right? And if you look at the Greek city-state, right, the Greek city-state or Greek society was based on rationality, reason, logic, right? And that logic, basically, it's not that everyone, regarded logic as a great thing. You know, Socrates, Sukrat ka suna hai naam, usko phansi chadha di gayi. Pata hai kyun? Nahin. Sukrat ko isliye phansi chadha di gayi, kyunki wo jo God tha na, usko criticize karne laga. Aur logon ne bola, God ko criticize karoge. Right? You have to penalize. Yeah, you have to face the punishment. And what happened? Socrates had given, you know, a very much adverse judgment. He had received basically very adverse judgment, and he has to poisoned basically. He had given hemlock to die. Right? And if you look at this rationality, the reason and logic was very much persistent in ancient Greek civilization. Now look at medieval. Right? Uske baad kya hota hai? Ek medieval. मेडिवल एज की शुरुआत होती है जहां पर रिलीजन का बड़ा रोल होता है. हर चीज धर्म तय करता है. एवरीथिंग यू नो इज डिटरमाइंड बाय रिलीजन. राइट? इवन योर रेशनलिटी डिपेंड्स ऑन रिलीजन. क्या कपड़ा पहनोगे, क्या खाओगे, राइट, कैसे रहोगे, किससे कैसे बात करोगे, राज्य कैसे होगा, यू नो, what would be the role of a state, what would you eat, what would be your everyday activity, everything was determined by religion. And if you look at Pope had become very strong authority, right? And if you look at this time, it was a empire age. There was an empire, like if India, there was a Mughal Empire. If you look at Europe, there was a Habsburg Empire. बॉर्बन एम्पायर, बॉर्बन चॉकलेट खा दो बिस्किट, वो एम्पायर के नाम से है. वो बॉर्बन एम्पायर था, हैब्सबर्ग एम्पायर था, यहाँ पर ऑटोमन एम्पायर बाद में हुआ, राइट, ऑटोमन एम्पायर था, मिडिल ईस्ट में इंडिया में मुगल एम्पायर था. और ये एम्पायर एज शुरू होता है ये ग्रीक सिटी स्टेट के जो जो एंशियंट के जस्ट बाद, राइट, एंशियंट में ही शुरू हो जाता है ऑफिशियली. और आप देखेंगे इंडिया में मौर्यन एम्पायर, उसी टाइम पे आप ग्रीक ने बहुत बड़ा एम्पायर, मैसेडोनिया ने बहुत बड़ा एम्पायर खड़ा किया. किसके नाम? अलेक्जेंडर वाज़ द पर्शियन. और वो एम्पायर एज आते आते बाद में रिलीजन इतना फोकस होने लगा कि हम कहते हैं कि दिस इज अ फेज ऑफ डार्क, दिस इज डार्क एज कॉल्ड. व्हाई दिस डार्क एज? बिकॉज फिलोसफी डिज नॉट ग्रीव इन दिस टाइम. नाउ फिर अगर ये आप देखेंगे इस टाइम पे बहुत सारी फिलॉसफी आप देखेंगे कि सोक्रेटिस, जिसको हिंदी में सुकरात कहते हैं, सोक्रेटिस, प्लेटो,
Aristotle. These were the basically founder of political philosophy or philosophy per se, right? Philosophy per se, right? They wrote about a lot about even not only philosophy, but also on religion, on plants, on plants, on animals. बहुत लोगों ने लिखा on celestial bodies. जो हम celestial bodies की बात करते हैं physics में आप बात करते हैं. Now, if you look at medieval age was actually called dark age because there is no philosophy. Why there is no philosophy? There was no freedom. Why there is no freedom? Because everything was under the constraint of religion. And the society was very much feudal society. The society was very much a feudal society. If you look at economy, it was agrarian society. अगर इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से देखेंगे, एग्रीकल्चर वाज़ द मेजर एक्टिविटी ड्यूरिंग दिस रिजीम, राइट? इट वाज़ एन एग्रीरियन सोसाइटी, राइट? सोशली इट वाज़ अ फ्यूडल. फ्यूडल मींस यू नो दोज़ हु बिलीव इन ओल्ड ट्रेडिशन, ओल्ड कल्चर, रिलीजन, राइट? Conservative society, you can say, right? And here, if you look at, there is a two source of power. There are two source of power. Do ek power to hota tha pope, church. Ek power center church hota tha, dusra hota tha monarch. Dusra hota tha monarch. Ye do power center the medieval time pe. आप देखेंगे कि मॉडर्न एज में आफ्टर 15 सेंचुरी एक बड़ा सा बड़ा चेंज आता है पूरी दुनिया में, स्पेशली यूरोप में. एक है रेनेसा. आपने नाम सुना है? क्या होता है रेनेसा का मतलब? इसको क्या बोलते हैं रेनेसा का, शॉर्ट में क्या बोल सकते हैं? Rebirth of what? Idea. Rebirth of rationality. Rebirth of reason. Rebirth of logic. Now, if you look at in Renaissance, basically known as it was awakening human. Jago, jago. Dharm ke andar mein mat socho. हाँ, धर्म के छत्र छाया में मत सोचो. धर्म को बगल में रखो और फिर सोचो. Right? Don't think within the limit of religion. Be free. Right? So if you look at Renaissance was basically a humanist movement. It was awakening human. Right? Reawakening human. Kyunki in insan isko bolte reawakening. Right? Kyunki insan jaga hua yahan par tha jo rationality ki tarah soch raha tha. Main iski baat nahi karunga. Right? Focus nahi karunga. I'll focus here. Kyunki yahan par focus karunga to pure din lag jayega aaj. Right, and my purpose is to teach you liberalism historically. Now, if you look at Renaissance had given birth to many things. Right, Renaissance had given birth to many things. And what was the center of Renaissance? Rome, Italy. That time there was no Italy. Right, Italy was divided. Today's Italy was divided in small part. Now, if you look at Renaissance, right, and Renaissance had given birth to reason, to rationality, right, to logic, right, and basically it started questioning on, you know, orthodoxies, several orthodoxies, and that orthodoxy was based on religion, because everything was actually guided by religion. Yeah, it was. I'm talking about Europe. Liberalism is not a Indian political ideology, right? Liberalism is a Western ideology, basically. ठीक है ना? So if you look at Renaissance, right? Renaissance traveled in other part of Europe too. Now Renaissance, if you look, had given birth to new literature, right? New painting, new literature, new philosophy. Now it had also given, you know, there is another form of movement called Reformation. Suna hai kya? Reformation kya hai?
व्हाट इज रिफॉर्मेशन? किसी ने सुना हो तो? नाम है रिफॉर्मेशन, चेंज। बेसिकली रिफॉर्मेशन वॉज अ मूवमेंट एंड इट वॉज बिटवीन द कैथोलिक चर्च एंड द जो प्रोटेस्ट किया वो नाम हो गया प्रोटेस्टेंट। बेसिकली मेनी पीपल स्टार्टेड क्वेश्चनिंग विद इन द रिलीजन, द कैथोलिक रिलीजन। यू नो दैट कैथोलिक वॉज वेरी मच प्रेजेंट इन द वेस्ट। नाउ दिस रिफॉर्मेशन लेड टू लॉट्स ऑफ आइडिया। Now, during this phase, even if you look at, there was a discovery of science and technology. Ab dekhenge, there is a discovery of science and technology. Now, if you look at new development that also took place, it's called, main padha raha hu, it's called empiricism. Nahi suna hoga aapne? Empiricism. Empiricism kehta hai ki dekho, जो नॉलेज है ना, नॉलेज जो है ना, इट शुड नॉट बी बेस्ड ऑन सुपरस्टिशन। नॉलेज शुड बी बेस्ड ऑन ऑब्जर्वेशन, फैक्ट्स। दैट नॉलेज कैन बी वेरीफाइड, राइट? द नॉलेज कैन बी टेस्टेड। हाँ, आपने भूत देखा तो भूत को दिखाना पड़ेगा आपको, ऐसे नहीं चलेगा भूत देखा। गॉड देखा तो गॉड को बताना पड़ेगा गॉड कैसे देखा। ऐसे नहीं चलेगा गॉड देखा मेरे सपने में आया, गॉड नहीं चलेगा, right? So if you look at, they talked about empiricism and they talked about ki every event has their own cause. God is not a cause. Pehle aap medieval time mein sab kuch God hai. Mera janm as a aadmi jaise kyun hua insaan? Kyunki God aisa chahta tha. Iska janm kire mokre mein kyun ho gaya? God aisa chahta tha. Mujhe aaj khana ye kyun mila? Kyunki God aisa chahta tha. भगवान सब चाहते, भगवान कर तुम मारा थोड़ी है। आज ये मर गया, क्यों मर गया? गॉड चाहता है कि आज ये दुनिया छोड़ दे। हाँ, आज ये बहुत अच्छा खाना खाया, क्यों? गॉड खुश है इसके ऊपर, ये अच्छा खाना खाएगा। हर चीज का हम लॉजिक कहां जाते थे, ढूंढते थे? रिलीजन में। अब ये कहा कि भैया हर काम का एक कारण है, एवरी देयर इज अ कॉज and effect relationship, it's called causality, cause and effect relationship. कुछ भी होता है ना उसका कारण होता है, वर्षा होती है उसका कारण है, if there is a rain then there is a region of that rain. So everything in social science must be explained on the basis of cause and effect relationship, right? ऐसे नहीं कि भगवान ने ऐसा किया, नहीं, अगर कुछ है तो ढूंढो। अगर मान लो कि ये पेन नीचे गिर रहा है तो ढूंढो क्यों गिर रहा है। द लॉ ऑफ मोशन, द न्यूटन हैज इन्वेंटेड द लॉ ऑफ मोशन, राइट? अगर मान लो कि पृथ्वी गोल है या चपटा है, क्यों है? रीजन ढूंढना पड़ेगा, राइट? अगर वो चक्कर लगा रहा है या पृथ्वी लगा रही है या सन लगा रहा है, अर्लियर देयर वाज अ पॉपुलर बिलीफ दैट सन रिवॉल्व अराउंड द अर्थ। Now, if you look at Copernicus has changed the idea, right? And he actually proved it. Galileo proved it, the motion. हम सब motion में, पता है? हम घूम रहे हैं अभी. आपको लग रहा है कि मैं बैठा हुआ हूँ? आप बैठे नहीं हैं. हम घूम रहे हैं, right? ये किसने बताया? Galileo ने बताया कि हर चीज motion में है भाई. अच्छा तो फिर बैठे क्यों हो motion में हो तो? सबने साइंस पढ़ा होगा। मान लो कि क्यों हम यहां पे फिर बैठे हैं, ये बिल्डिंग यहां पे क्यों है मोशन में, तो फिर घूम रही होती। हैव यू हर्ड अबाउट द वर्ड फ्रिक्शन? इफ वी वॉक, फ्रिक्शन हैज लॉट्स ऑफ रोल। अगर फ्रिक्शन नहीं होता तो पूरी जो दुनिया की सारी जो ये बिल्डिंग है ना, समंदर में जाके गिर जाती। क्यों? मोशन के कारण। बट क्यों नहीं गिर रही? बिकॉज ऑफ फ्रिक्शन। माय सबमिशन इज हियर दैट एवरी यू नो एवरी एक्टिविटी कैन बी एक्सप्लेन्ड थ्रू द कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। सो इफ यू स्टडिंग अ फेनोमेना, फेनोमेना मतलब एनी इंसिडेंट, कोई भी फेनोमेना होता है, किसी की शादी हो वो भी फेनोमेना है, हाँ, और कोई रैली हो, पोलिटिकल रैली, वो भी फेनोमेना है, राइट?
या कॉमनल वायलेंस है, वो भी पॉलिटिकल फेनोमेना है, या आम गिर रहा है पेड़ से, वो भी एक फेनोमेना है. एवरी फेनोमेना कैन बी ब्रेक इनटू पीसेस एंड देन यू हैव टू एक्सप्लेन. नाउ इफ यू लुक एट एम्पिरिसिज्म वाज आल्सो इवोल्यूशन ऑफ दिस इन दिस एरा. Am I making sense? Now, meanwhile, there is a new philosophy that begin that is called liberalism. Now, liberalism was just against opposite idea of feudalism. Feudalism kya kehta hai? Individual, kuch nahi ho individual, society. Liberalism kehta hai individual. ये कहता है फ्रीडम कहाँ, गॉड है. वो बोलता है कोई नहीं है, इंसान है. ये कहता है ये देश किसने बनाया, ये राज्य किसने बनाया, ये कहता है गॉड ने बनाया. ये कहता है गॉड ने नहीं बनाया, हम इंसानों ने मिलकर वी द पीपल एक्चुअली फॉर्म द स्टेट, दैट इज नॉट समथिंग क्रिएटेड बाय गॉड. सो बेसिकली लिबरलिज्म वॉज अ रिवोल्यूशनरी आइडिया विच फोकस्ड ऑन इंडिविजुअलिज्म, राइट. And it talked about that individual is a rational being. If you look at liberalism, it was a revolutionary idea in 17th century, and it rejected the divine right theory. यहाँ पर divine right theory था. Medieval age में divine right theory मतलब पता है कि भैया divine right theory का मतलब है कि जो divine मतलब पता है, divine God, right? और God ने भेजा है राजा को और राजा सब कुछ देखेगा, right? राजा के पास सारा पावर है. ये कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है. सो इफ यू लुक एट लिबरलिज्म, लिबरलिज्म वाज अ रिवोल्यूशनरी आइडिया एंड इट वाज जस्ट अपोजिशन टू द फ्यूडलिज्म, राइट. एंड लॉट्स ऑफ वार टेक्स प्लेस, पीपल स्ट्रगल्ड अ लॉट. आपको पता है कि ब्रिटेन में 7 सालों तक लगातार सिविल वॉर चला था. इन ब्रिटेन 7 years people fought among themselves, one member of each family was killed, each family. I'm telling you, more than 1 lakh people were killed in those days. I'm talking about 1641 to 1649. No, it was an English civil war. It was an English civil war where the two army was right fighting. One army was patronized by the king, who actually, you know, advocated ki I am a god on this earth and I have absolute right. God has sent me with absolute authority. Tum mere subject ho. Tum mere subject ho, main jo bolunga wo karo. Right? Tumhari property nahi hai, ye meri property hai. Tumhare dada bhi isi land pe kaam karke gaye the, aaj bhi tum karo. Hamare yahan bhi to wahi tha. लैंड किसी का कर रहा है कोई, खट रहा है कोई, राइट. सो बेसिकली लिबरलिज्म, थोड़ा समझ में आ रहा है, एम आई कनेक्टिंग द लिंक. सो बेसिकली ट्राई टू अंडरस्टैंड, लिबरलिज्म वाज फर्स्ट पॉलिटिकल एंड फिलोसफिकल आइडियोलॉजी अच्छा राइटिंग चल रही है एंड जस्ट अगेंस्ट फ्यूडलिज्म. ये फ्यूडलिज्म के अगेंस्ट में था. जो भी फ्यूडलिज्म कहता है उसके अगेंस्ट में है. फ्यूडलिज्म में रिलीजन बहुत ही डिटरमाइन करता है. नाउ इफ यू लुक एट इट, लिबरलिज्म बिलीव्स इन ऑटोनॉमी ऑफ द सेल्फ, इंसान के ऑटोनॉमी. यू आर यू, सी इज सी, आई एम आई. आई कैन थिंक डिफरेंटली, यू कैन थिंक डिफरेंटली, ही कैन थिंक डिफरेंटली, राइट. सो बेसिकली लिबरलिज्म बिलीव्स इन ऑटोनॉमी ऑफ द सेल्फ. हाँ, इंडिविजुअल का मतलब हुआ ऑटोनॉमी ऑफ द सेल्फ, right? And it believes that each individual is a rational human being. It believed, you know,
each individual is rational being. समझ में आ रहा है? पूछो ऋतिक. नहीं समझ में आ रहा तो पूछना पड़ेगा, ऐसे नहीं चलेगा. क्या पूछो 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 पूछो. अच्छा क्या क्या? लिबरलिज्म वॉज फर्स्ट पॉलिटिकल एंड फिलोसॉफिकल आइडियोलॉजी जस्ट अगेंस्ट फ्यूडलिज्म. ये लिखा है मैंने, जस्ट अगेंस्ट फ्यूडलिज्म. नाउ अब फ्यूडलिज्म को बताया मैंने आपको, फ्यूडलिज्म का क्या कैरेक्टरिस्टिक था. यू नो फ्यूडलिज्म में रिलीजन डिटरमाइन करता था. ये जो सोसाइटी थी ये एग्रेरियन सोसाइटी थी लार्जली, मतलब एग्रेरियन सोसाइटी लार्जली क्या, एग्रेरियन सोसाइटी थी. जो इकोनॉमी था पूरा एग्रीकल्चर पे बेस्ड था. ठीक है, धान काटता कोई था, खाता कोई और था, है ना. खेती कोई और करता था और उसका जो उपज होती थी द एंटायर फ्रूट्स वेंट टू समवन एल्स, राइट, पोजेस्ड बाय समवन एल्स. नाउ इफ यू लुक एट दे बिलीव्ड ऑन कलेक्टिव, राइट, और द अथॉरिटेरियंस. इसने कहा कि नहीं भाई, इसने कहा कि देयर वाज अ डिवाइन राइट थ्योरी. अच्छा डिवाइन राइट थ्योरी को आसान भाषा में क्या बोल सकते हैं? डिवाइन राइट थ्योरी रेफर्स टू यू नो द किंग बिलीव्ड दैट He is a representative of God and he has absolute right. भगवान ने उसको भेजा है आपके लिए, आपके सेवा के लिए, है ना, है ना. जब मोदी जी अभी बिल पास कर रहे थे वुमन रिजर्वेशन बिल, उसमें उन्होंने क्या कहा याद है? भगवान ने मुझे भेजा है वुमन को रिप्रेजेंटेशन देने के लिए. ये नहीं पता, हिंदू में प्रॉपर कोटेशन आया है नीचे, नरेंद्र मोदी लिखा है सिग्नेचर. और मैं डेट इसी वीक की बता रहा हूं. हाँ उन्होंने कहा कि भगवान ने मुझे चुना है कि महिलाओं को अधिकार, रिप्रेजेंटेशन का अधिकार दिया जाए. ठीक है, एनीवे छोड़िए. डिवाइन राइट थ्योरी क्या कहता है? यू नो इट बिलीव्स दैट that no God has sent the king to king with ultimate authority, with absolute authority. हाँ मैं लिखते लिखते कुछ भाषा language बदल लेता हूँ, language word का. जैसे जैसे दिमाग मुझे कहता है ये वर्ड होना चाहिए तो वही करता हूं मैं. इट बिलीव्स दैट गॉड हैज सेंट द किंग विद एब्सोल्यूट अथॉरिटी टू रूल द स्टेट, राइट. तो वो राजा है और हम सब प्रजा है. अब इन्होंने क्या कहा कि नहीं गॉड ऐसा है कि ये बकवास सी बात है, ये बकवास बात है. और ये किसने कहा? ये बात कही है जॉन लॉक ने. जॉन लॉक ने कही. और जॉन लॉक ने क्या कहा कि देखिए गॉड ने ऐसा कुछ नहीं किया, बेसिकली नेचर ने सबको बनाया है. नेचर हैज या देयर वाज अ हायरार्की इन फ्यूडलिज्म. यस यस देयर वाज अ हायरार्की इन फ्यूडलिज्म, राइट. देयर इज अ प्योर हायरार्की, देयर मे बी यू नो देयर वाज अ लैंडेड क्लास, देयर इज अ सर्व, वुमन हैड नो राइट, राइट, वुमन हैड नो राइट. ये इंडिया की बात नहीं है, पूरे विश्व में वुमेन को अधिकार नहीं थे, राइट. नाउ इफ यू लुक एट लिबरलिज्म बिलीव इन ऑटोनॉमी ऑफ द सेल्फ, इट बिलीव्स इन इंडिविजुअल इज रैशनल बीइंग एंड इट टॉक्स अबाउट ईच इंडिविजुअल इज हैज सर्टेन नेचुरल राइट. ईच इंडिविजुअल हैज नेचुरल राइट. That is right to life, liberty and property, right? And they had right to dispossess it.
उसको जो प्रॉपर्टी के साथ गणना करे, राइट, बट रेशनैलिटी है उसके पास, वो प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहिए. एंड वन शुड नॉट एक्सरसाइज लिबर्टी टू द एक्सटेंट दैट इट हार्म्स द लिबर्टी ऑफ अदर्स. तो ठीक है, हाथ घुमाने का मुझे पूरा हक है, बट इतना नहीं कि इनको चोट लग जाए, है ना. हार्म प्रिंसिपल, यस, वो बाद में हार्म प्रिंसिपल होके आया है, बाद में उसका नाम हार्म प्रिंसिपल डेवलप हुआ, जेस मिल ने कहा है. बट लॉक बात करता है कि हम अपनी लिबर्टी, इच इंडिविजुअल हैज नेचुरल राइट, दैट इज राइट टू, राइट मतलब ऐसे स्मॉल में लिखा है, राइट टू लाइफ लिबर्टी एंड प्रॉपर्टी. अच्छा है, पूछ लिया करिए, ठीक है, कुछ दिन बाद पता चल जाएगा मेरी लैंग्वेज, मतलब मैं जो लिखता हूँ उसका एब्रिवेशन, राइट. पहली बात, नाउ इतना समझ में आया. ऑनलाइन स्टूडेंट्स, डिड यू गेट द आइडिया व्हाट लिबरलिज्म एक्चुअली फोकसिंग ऑन? इट इज फोकसिंग ऑन सर्टेन डिफरेंट रिवोल्यूशनरी आइडिया, राइट. स्वप्निल, आशीष, ठीक है, इन लोगों का चेहरा देख के मुझे पता चल जाता है. आपका तो ना चेहरा देख पा रहे, आप मुझे देख पा रहे, बट यू नो आपको तो मैं नहीं देख पा रहा, ठीक है. मुझे कभी कभी डर लगता है कि जब मैं कहीं बाजार में घूमूं, पीछे से बोले सर, ले कौन, तुम कौन? तो सर मैं आपके ऑनलाइन में था, मतलब अच्छा अब समझ में आया. ऑनलाइन ये तो बड़ा ही एक रिलेशनशिप है जो चाह करके भी डेवलप नहीं हो सकता, है ना. पीछे से धप्पा मारे कि सर सर क्या हुआ, आप कौन? सर मैं आपका स्टूडेंट. मैं स्टूडेंट? हाँ सर, मैं आपके ऑनलाइन में था, ऑनलाइन जुड़ा था, इसलिए मैं जानता हूं, आप नहीं जानते. उसको साइट ऐसी हो गई है, क्या किया जाए. या आर यू गेटिंग माय पॉइंट? अब ये डिवाइन राइट को, थ्योरी को उन्होंने स्मैश कर दिया, मतलब उन्होंने बोला कि ऐसा कुछ नहीं है. अब किसने लिखा डिवाइन राइट थ्योरी, आपको जानने की जरूरत नहीं है. किसने स्मैश किया, मैंने आपको बता दिया, जॉन लॉक. अब किसने लिखा वो भी मैं बता दूं, सर रॉबर्ट फिल्मर, उनकी एक किताब है पेट्रियार का. जूम करिए, बच्चों को पूरा बोर्ड नहीं दिख रहा है. बच्चों को पूरा बोर्ड दिखे, सर रॉबर्ट फिल्मर. He was a political theorist and he was a representative of James I. James I was a king of England in 17th century. ठीक है, अब दूसरी बात आ जाओ. तो एक तो ये कहता है कि भैया इंडिविजुअल के पास ऑटोनॉमी, मतलब समझ रहे हो, फ्रीडम ऑफ द सेल्फ. इंसान के पास फ्रीडम है, आप धर्म के नाम पे, कभी समाज के नाम पे, कभी उसके नाम पे आप नहीं रोक सकते उसको. इंडिविजुअल जो सोचता है, क्योंकि वो रैशनल है, तो वो उसको अपने लिए अधिकार है, उसके पास एक हक है कि वो सोच सकता है कि वो मैरिज किससे साथ करना है, क्या खाना है, किसके साथ रहना है. ये गॉड कौन डिसाइड करेगा? गॉड नहीं डिसाइड करेगा, ये इंडिविजुअल डिसाइड करेगा. क्यों डिसाइड करेगा? क्योंकि इंडिविजुअल रैशनल बींग है, वो लॉजिकल है, उसके पास दिमाग है. ये पहला बिलीफ है लिबरलिज्म का, राइट. और सिंस उसके पास दिमाग है, तो वो इतना फ्रीडम एक्सरसाइज नहीं करेगा कि दूसरे के फ्रीडम में वो, हाँ, दूसरे के फ्रीडम को वायलेट करे, राइट. इंडिविजुअल, एंड इफ यू लुक एट लिबर्टी, लिबर्टी मीन्स इक्वल लिबर्टी फॉर एवरीवन. द सेम अमाउंट ऑफ लिबर्टी फॉर मी, द सेम अमाउंट ऑफ लिबर्टी फॉर हिम, राइट. सो ऐसा नहीं करेगा. दूसरी बात, रैशनल बींग, राइट. क्योंकि इंडिविजुअल रैशनल है, तो इसीलिए रिलीजन इंडिविजुअल के ऊपर डिक्टेट ना करे. कलेक्टिव बॉडी जैसे खाप पंचायत इंडिविजुअल के ऊपर डिक्टेट ना करे, राइट. सिंस इंडिविजुअल इज रैशनल, सिंस इंडिविजुअल इज रैशनल, राइट, दे आर फ्री टू लिव देयर लाइफ. Their life as they choose. जिसको जैसे रहना है रहो भाई, जिसको जो खाना है कोई दिक्कत नहीं है, right? And collective body
कलेक्टिव बॉडी. कलेक्टिव बॉडी क्या होता है? चर्च एक कलेक्टिव बॉडी है, टेम्पल कलेक्टिव बॉडी है, राइट. खा पंचायत इज ए कलेक्टिव बॉडी. तो ये कहता है कि जो कलेक्टिव बॉडी लाइक टेम्पल लाइक चर्च, देखो यहां भी चर्च की बात करें क्योंकि चर्च हर बात में इंटरवेंशन करता था, लाइक चर्च चर्च नो शुड नॉट इंटरवीन in the affair of individual. ये समझ में आया इतना? दूसरी बात, एक तो इंडिविजुअल की बात समझ में आ गया आपको कि इंडिविजुअल फ्री है. The first submission of the liberalism is individual is free. So there is a individualism means it is the idea that individual is a autonomous, individual is free. So one is individualism. सेकेंड कहता है कि भाई स्टेट इज एक्चुअली क्रिएशन ऑफ इंडिविजुअल. यहां पर एक तो इंडिविजुअल की बात हो गई, नाउ कम टू द स्टेट. अब ये क्या कहता है? डिवाइन राइट थ्योरी. स्टेट इज क्रिएटेड बाय गॉड. ये कहता है कि स्टेट इज क्रिएटेड बाय यू नो इंडिविजुअल टू फुलफिल देयर नीड. Their need. अब जरूरत क्या है? Of course, protection. Need like protection, law and order, right? Protection, law and order, order and to create or to enforce contract. Enforce contract. So actually इंसान पहले था, state नहीं थी. There was already individual, but the state was not there. Now actually at one moment what happened? The individual came into one each other and they formed state. They formed the society. So if you look at individual is prior to the society. Individual पहले था, बाद में ये सोसाइटी, ये टेम्पल, ये चर्च, ये स्टेट बाद में आया है. इसीलिए ये जो इंडिविजुअल राइट है वो इंटैक्ट रहना चाहिए जो लोगों के पास था नेचुरल में. और क्या थी? राइट टू लाइफ था. वो कोई नहीं ले सकता उसके साथ. फ्रीडम थी, कोई नहीं ले सकता उसके पास. अब ये जो हम सरकार बनाए हैं ना, व्हाई वी हैव मेड दिस स्टेट? ऑफ कोर्स फॉर प्रोटेक्शन, लॉ एंड ऑर्डर एंड एनफोर्स कॉन्ट्रैक्ट. एंड हु हैव फॉर्म द गवर्नमेंट? The state, the people. And therefore, a state should govern in order to welfare of the people. Right? Not welfare state. Welfare ka yahan alag matlab hai, bhalai. Welfare state alag hai. To work for the interest of the people. And whenever this state not work in favor of the people, for the interest of the people have right to replace the government. समझ में आ रहा है? नाउ दे एडवोकेटेड सिंस यू नो. तो एक चीज, स्टेट कैसे क्रिएट हुआ? स्टेट का बाय द इंडिविजुअल, राइट. नाउ इंडिविजुअल इज प्रायर टू द स्टेट. ये भी लिख लीजिए, इंडिविजुअल इज प्रायर टू स्टेट, राइट. दूसरा नेक्स्ट बात ये कहता है कि the state or the government, basically we have formed the government or a state in order to protect the interest of the people. But if the government or the state fail to protect the interest of the people have right to replace the government, right? यहाँ पर government और state को हम coterminous लेके चलते हैं, right? But there is a difference. बाद में करेंगे. The state and government has been formed in order to protect and safeguard
the interest of the people. And when state is unable to protect the unable to protect the interest of people, the people have a right. People have right to replace the government. अब replace the government का क्या मतलब है कि उसके जगह पे दूसरा सरकार ले आइए. कौन सी सरकार? जो लोगों की हित की भलाई करे. राइट. अब ये जो सरकार है, ये सरकार कोई भी ऐसा काम नहीं करेगा जो लोगों के खिलाफ जाएगा. फॉर एग्जाम्पल, स्टेट कैन नॉट इम्पोज टैक्स विदाउट द कंसेंट ऑफ द पीपल. द स्टेट कैन नॉट मेक लॉ विदाउट द कंसेंट ऑफ द पीपल. राइट. वेन एवर द स्टेट मेक्स अ लॉ, द पीपल कंसेंट इज वेरी नेसेसरी. And therefore, if you look at, they talked about representative democracy, right? If you look at modern era, representative democracy evolved like this, right? The people elect their government in order to protect the interest of the people. And if the government is not able to protect the interest of the people, people have right to replace it. And one mechanism is developed like election. Election ancient time mein bhi tha. उन्होंने कहा इलेक्शन है, मैकेनिज्म बदलो इसको. इफ द गवर्नमेंट, सो बेसिकली गवर्नमेंट मस्ट हैव बीन, मस्ट बी लिमिटेड वन. द गवर्नमेंट मस्ट बी लिमिटेड वन. गवर्नमेंट शुड नॉट बी अथॉरिटेटिव, अनकंट्रोल्ड. इट मस्ट बी लिमिटेड. सो दे टॉक्ड अबाउट द गवर्नमेंट मस्ट बी, सो दे बिलीव इन रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट, इन representative government, you know, right? And उसने और क्या दूसरा मैंने बताया? Yeah, government should be limited. Government should be limited. Why government should be limited? Because you know, excess government is not good. Government हर चीज में ना घुस रहा है वो अच्छी बात नहीं होती. राइट. गवर्नमेंट का काम है कि कम से कम वो काम करे. नाउ दिस इज ऑल यू नो द आइडिया दैट आई हैव गिवन टू यू. इट इज अ लॉकियन फिलॉसफी. नाउ दिस, इफ यू लुक एट दिस फिलॉसफी, बेसिकली द लॉकियन फिलॉसफी इन्फ्लुएंस द अमेरिकन फ्रीडम मूवमेंट. राइट. एंड लुक एट द अमेरिकन फ्रीडम मूवमेंट. अमेरिका वॉज द फर्स्ट कंट्री विच फॉर्म द कॉन्स्टिट्यूशन. राइट. So they believe on constitutionalism. They believe on constitution. अब constitution का मतलब क्या हो गया? कि भाई जो सरकार होगी वो constitution पे based होगी. Right? America, of course, although the America was a first country, would actually frame the constitution, but the early notion you can find the several charters in Britain, right? The people have fought against the monarch, and the monarch had, you know, granted certain rights, look, called as Magna Carta. आपने पढ़ा होगा? नहीं पढ़ा? कोई बात नहीं. America, although America was the first country which actually formed the written constitution, but if you look at, you know, the constitution means a document, a agreed document, right, which limits the government. But not only limits the government, but also it limits the power of individual, it limits power of institution, it limits power of the each organ of the government. Right. So they believe in constitution. Samajh mein aaya? Okay, fine. Now if you look at, so ye ho gaya hamara state. Ek to maine aapko एक बताया कि इंडिविजुअलिज्म, कि भैया इंडिविजुअल जो है ऑटोनोमस, ऑटोनॉमी ऑफ द सेल्फ है, मतलब दे बिलीव दैट इंडिविजुअल हैज फ्रीडम. सो एक तो मैंने आपको बताया कि इंडिविजुअल, एक लाइन में मतलब थोड़ा डिटेल में बताया. दूसरा बताया कि फ्रीडम,
बेसिकली कोई पूछे कि फ्रीडम क्या है, इट इज अ कोर ऑफ लिबरलिज्म, ठीक है. नाउ थर्ड इट टॉक्स अबाउट, यू नो, इसने क्या कहा कि लिमिटेड गवर्नमेंट, या लिमिटेड गवर्नमेंट, राइट. फोर्थ है कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, राइट, कि भैया हम जो सरकारें होगी वो कॉन्स्टिट्यूशन पे बेस्ड होगी, ठीक है. फोर्थ अभी तक नहीं बताया ना, इतना ही बताया मैंने, राइट. नाउ इफ यू लुक एट द बिलीफ, दे बिलीव ऑन दैट ईच इंडिविजुअल इज इक्वल. अब फ्यूडलिज्म में क्या होगा, राजा होंगे पोप, पोप से नीचे राजा होगा, राजा से नीचे ये होगा, देर वॉज अ सो मेनी हायरार्की इन फ्यूडलिज्म, है ना. राजा जी होंगे, राइट, है ना, सुना है कि राजा बोला रात है, रानी बोली रात है, मंत्री बोला रात है, संतरी बोला रात है, सुबह सुबह की बात है. हाँ, तो बेसिकली ऐसी होता है राजतंत्र में, तो ऐसी होता है ना, एक ने, राजा ने कह दिया डिमोनिटाइजेशन, तो डिमोनिटाइजेशन बंद हो गया पूरा, नॉट बंद. राजतंत्र में क्या होता है, राजतंत्र में राजा ने कह दिया कि नहीं हंसना है तो हंसना नहीं. आपको पता है किम जोंग ऑफ द नॉर्थ कोरिया, वो क्या करता है, वो बोलता है कि 3 सप्ताह तक हंसना नहीं है. राजा तो और क्या होता है, हाँ, तो प्रिजन, जेल में जाओगे, हंस दिया उसके खिलाफ तो जेल में जाओगे. प्लीज, या सी आई टॉक्ड अबाउट, सी क्या क्या रिपीट करना है इंग्लिश में, इंग्लिश में दैट द सेइंग, एक्चुअली हिंदी में अच्छा लगता है कुछ बातें, राइट. एक्चुअली द किंग सेड इट इज अ नाइट, द क्वीन सेड ऑल्सो इट इज अ नाइट, राइट, द मंत्री, द मिनिस्टर्स सेड या इट इज अ नाइट, राइट, द ऑल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर सेड या इट इज अ राइट, इट इज अ नाइट. बेसिकली दिस इज अ, यू नो, दिस इज अ मोमेंट ऑफ मॉर्निंग, इट वॉज अ मोमेंट ऑफ मॉर्निंग, ठीक है. तो जो हिंदी में होती बातें वो हिंदी में अच्छी लगती है, ठीक है. तो अच्छा, यह बता दिया. नाउ कम टू द नेक्स्ट आइडिया. नाउ इफ यू लुक एट फ्यूडलिज्म, फ्यूडलिज्म बेस्ड ऑन हायरार्की, दे टॉक्ड अबाउट इक्वालिटी. अब इक्वालिटी का क्या मतलब है भाई यहां पर, यू नो, इफ यू लुक एट द फर्स्ट सेंटेंस ऑफ द जॉन लॉक सेकेंड ट्रीटीज ऑफ द सेकेंड ट्रीटीज ऑफ सिविल गवर्नमेंट, उस किताब में कहता है कि ऑल ह्यूमन बींग्स आर इन स्टेट ऑफ इक्वल फ्रीडम. आप अगर आपने ह्यूमन यूनाइटेड नेशन का नाम सुना है, उसमें एक डॉक्यूमेंट है जिसका नाम है UDHR, पूरा फुल फॉर्म है इसका, यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स. जो पहल, इसमें 30 आर्टिकल है, आपको पता है इसमें 30 आर्टिकल्स है, राइट, इसमें 30 आर्टिकल्स है. नो, पहली जो पहला जो आर्टिकल है, लॉकिन स्टेटमेंट है वो, ईच इंडिविजुअल हैज पोजेस इक्वल मॉरल वर्थ, ईच इंडिविजुअल पोजेस इक्वल मॉरल वर्थ, नो वन इज लोअर, नो वन इज हायर, राइट. तो एक्चुअली लिबरलिज्म बिलीव दैट ऑल इंडिविजुअल आर इक्वल, दे पोजेस इक्वल मॉरल वर्थ. एटलीस्ट हो सकता है कि कोई गरीब हो, कोई धनी हो, कोई ज्यादा वर्थ, ज्यादा उसके पास, किसी के पास BMW है, किसी के पास साइकिल है, ठीक है, बट मॉरल वर्थ तो सिमिलर होगा ना, मॉरल वर्थ तो सिमिलर होगा ना, वो भी इंसान है ना, राइट. व्हाट इज द रोल ऑफ मोनार्क इन पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ अ कंट्री, यू नो, मोनार्क इज अ लिमिटेड, यू नो, मोनार्क का कुछ, देयर इज नो पावर ऑफ मोनार्क इन ब्रिटिश पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, इट इज अ टाइटुलर वन, इट इज अ सेरेमोनियल वन, इट इज अ सेरेमोनियल, वो केक पे छोटा सा वो चेरी होता है, वैसे ही है. देयर इज नो, यू नो, सच पावर ऑफ मोनार्क इन द पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ, जब न्यू मोनार्क बन रहे थे ब्रिटिश, अभी ब्रिटिश ब्रिटेन में नया मोनार्क आया, पता है ना, वो लेडी खत्म हो गई बहुत साल बाद,
एलिजाबेथ राइट, लोगों ने प्रोटेस्ट किया कि वी डोंट नीड मोनार्की. इन इंग्लैंड पीपल हैड प्रोटेस्टेड वी डोंट नीड मोनार्की, वी नीड रिपब्लिक. ठीक है, सो मोनार्क का ऐसा कुछ रोल नहीं रहेगा डेमोक्रेसी में. बट एनीवे, सो डिड यू गेट द इक्वालिटी, वेयर एज फ्यूडल वर्स. सो बेसिकली दे बिलीव इक्वालिटी. इक्वालिटी मीन्स क्या? अब इक्वालिटी को मैं अगर प्रॉपर तोड़ूं तो प्रिंसिपल ऑफ नॉन डिस्क्रिमिनेशन. अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ? प्रिंसिपल ऑफ नॉन डिस्क्रिमिनेशन, नो पर्सन शुड बी डिस्क्रिमिनेटेड. इसका मतलब क्या हुआ? नो पर्सन शैल बी डिस्क्रिमिनेटेड ऑन द ग्राउंड्स ऑफ रेस, कास्ट, सेक्स, जेंडर. ये यूडीएचआर का दूसरा आर्टिकल है, ये यूडीएचआर का दूसरा आर्टिकल है. सेकेंड आर्टिकल आप जो पढ़ोगे, पहला आर्टिकल है वो कहता है कि हर इंसान के इक्वल मॉरल वर्थ है, सब बराबर है. यहां पर वर्थ में, मॉरल वैल्यू में सब बराबर है. दूसरा कहता है यू नो कि जो ये जो यूडीएचआर है सब पे एप्लीकेबल होगा, इरेस्पेक्टिव ऑफ रेस, कास्ट, जेंडर, सेक्स, ब्ला ब्ला. नाउ इफ यू लुक एट दिस इज प्रिंसिपल ऑफ नॉन डिस्क्रिमिनेशन. All individuals are equal and the state shall not discriminate on the grounds of any. Now, second is, if you look at equal opportunity. It talks about equal opportunity. What does it mean? Agar aap feudalism mein dekhoge to equal opportunity nahi thi. If you look at equal, raja ko kuch aur visheshadhikar the. Right? Kehte na? या मैन और वुमेन को देखो फ्यूडलिज्म में, तो मैन हैज लॉट्स ऑफ प्रिविलेजेस है ना, एंड फीमेल हैज नो प्रिविलेजेस राइट. बेसिकली दैट लीड्स टू एक्सप्लॉयटेशन ऑफ वुमेन, दैट लीड्स टू द एक्सप्लॉयटेशन ऑफ, दैट इज अ फ्यूडल माइंडेड. नाउ दे टॉक्ड अबाउट इक्वल अपॉर्चुनिटी. इट व्हाट डज इट मीन? दैट ईच इंडिविजुअल शुड हैव इक्वल अपॉर्चुनिटी राइट, इन केस ऑफ एम्प्लॉयमेंट, इन केस ऑफ प्रॉपर्टी राइट्स, इन केस ऑफ वोटिंग राइट्स. Look at right to vote had been extended, right? Making sense? So they talked about equality, three types of equality: principle of non-discrimination, equal opportunity, third, rule of law. All are equal before the law. All are equal before the law. You can find in Indian Constitution, Article 14, 15, 16. यही है ना? Article 14, 15, 16. तो they talked about equality. समझ में आ रहा है? हमारे पास टाइम है? खत्म हो गया? अच्छा, ठीक है, कल आगे करेंगे. समझ में आया? Online students, did you get the idea? Did you learn something new? तुम्हारे लिए भी नया है, right? न्यू तरीके से पढ़ा रहा हूँ मैं, हाँ? ठीक है. हर बैच में अलग-अलग होता है पढ़ाई. हाँ, अच्छी बात है. इज देयर लिबरलिज्म कल्चरली स्पेसिफिक टू वेस्टर्नाइजेशन और इज इट यूनिवर्सल वैल्यू? आशीष रंजन हैज आस्क्ड वेरी गुड क्वेश्चन. इज लिबरलिज्म स्पेसिफिकली टू द वेस्टर्न लोकेटेड कल्चर और हैज इट यूनिवर्सल? सी, गिव मी वन मिनट guys. Now Ashish, if you look at Locke is talking about all human beings, chahe wo Europe mein hai, chahe wo Asia mein, he's talking about human being. He's not talking about Europe only. Theek hai, so rest we will take up tomorrow. Theek hai, so ye samajhne ke baad na aapko constitution bahut aasan lagega. Theek hai, chalo, see you then.